నమస్తే నా కాఫ్ ఎప్పుడు सीजन ఉంది चेंजिंग सीजन ఉంటే देर चेंजिंग सीजन होता है तो उसमें अभी क्या होता है कॉफ का बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम आ रहा है लोगों को। क्या होता है गले में वो इरिटेशन होता है और कॉफ होता है। कुछ लोगों को ड्राई कफ होते हैं, कुछ लोगों को बलगम आते हैं, स्पूटम आते हैं। तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। अगर आपको कॉफ है, ड्राई कॉफ है और डॉक्टर आपको बोलते हैं आपका लंग्स क्लियर है बाय क्लिनिकल एग्जामिनेशन और आपको फीवर नहीं है, तो मोस्टली इट इज़ बिकॉज ऑफ एलर्जिक ब्रोंकाइटिस। आपको कुछ एंटी एलर्जिक टैबलेट देंगे, इट विल क्लियर। फ्यू केसेस माइट रिक्वायर शॉर्ट कोर्स ऑफ स्टेरॉयड फॉर एलर्जिक ब्रोंकाइटिस। फ्यू केसेस दैट डॉक्टर विल डिसाइड फॉर यू। कॉफ के साथ अगर स्पूटम आते हैं, बलगम आते हैं और दैट इज़ येलो कलर या स्लाइटली येलो कलर और टिंज्ड ब्लैक होते हैं, देन यू माइट रिक्वायर एंटीबायोटिक एंड डॉक्टर विल डिसाइड व्हिच एंटीबायोटिक इज़ बेटर फॉर योर दिस टाइप ऑफ cough. Antibiotic with anti-allergic. You might require in some cases certain investigation like your CBP, simple blood investigation and chest X-ray. So once your cough in this season happens, new cough, nothing to panic, consult your doctor as per your symptom and your clinical examination of your chest. They will prescribe the medicine.